क्या हुआ? ये क्या किया है? जुकाम लगा है। तो जुकाम लगा तो उधर जाओ ना। किधर जाऊं? उधर जाओ, ये भी मेरी शर्ट गंदी कर दी है। आपकी शर्ट पे साफ हो गई। अरे दिमाग ठीक है यार, अभी मैंने यहाँ से आगे काम जाना है। मैंने चीख मारते हुए आंखें बंद हो जाती है, मुझे एहसास नहीं आंखें बंद होती है, दिमाग तो नहीं बंद होता। मेरे को एहसास नहीं हो मेरे साइड में आप हो। तो एहसास बंदा जब हाथ लगा रहा है, बंदे को समझ आ जाती है बंदा क्या कर रहा है। यार माजरत यार, जुकाम बहुत जोर का। अबे तेरा दिमाग खराब है, ये क्या कर रहा है? मेरे भाई हुआ क्या है? यार गंदे हाथ पीछे कर। यार देखो मेरी बात सुन लो, छींक आई है, तो जुकाम है तो उधर जाओ ना। यार जुकाम तुमको नहीं लग सकता। वॉशरूम में जाओ। तुमको जुकाम नहीं लग सकता। एक बंदे को जुकाम है, तुम उसके साथ बदमाशी कर रहे हो। उधर पीछे वॉशरूम भाई धक्के क्यों दे रहे हो यार? जाओ उधर जाओ। जुकाम जान ही नहीं छोड़ रहा यार, 4 दिन से जुकाम। क्या मेरे कपड़े तेरे को मिले? क्या कर रहा है? क्या हो गया? गाली क्यों दे रहे हो भाई? गाली क्या यार? क्या हो गया? इंसानियत हो गई? अपना नॉन पीटी अजय, क्या हो गया? तबीयत ठीक है तुम्हारी? क्या जब लगा फिर गाली बक रहे हो यार। एक बंदे को जुकाम लगा हुआ है, आ गया अचानक, हाथ साफ कर दिया, 2 रुपए की शर्ट पहनी हुई है, जाके घर धो लियो। फिर चुतिया पर गाली? अबे भाई प्यार से बात कर, प्यार से। जुकाम लगा है, देखो समझ में नहीं आ रहा है क्या? क्या प्यार से बात करूं? क्या प्यार से बात करेगा? धक्का किसको दे रहा है? अबे अच्छा अबे रुक जा, खुद गिर रहा है तू, मुझसे लड़ेगा? अच्छा रुक जा भाईजान, रुको। अच्छा रुको। अच्छा मजाक करो। क्या हुआ? तरीका है आपने नहीं है? क्यों, क्या हो? किस तरीके से कर रहे हो ये? हाथ साफ कर रहे अरे हो? भाईजान मेरी बात सुनो, इधर आओ, छींक आ गई थी। पागल तो नहीं हो यार? छींक आ गई थी यार। लेकिन कर क्या रहे हो? तुम मुंह पे छींकोगे क्या? तो मेरे को क्या तो पता? आगे सर पे बैठ जाओ ना मेरे। तो मुंह लेके क्यों आ रहे हो सामने से? हमने बोला मुंह अपने साथ लेके आओ। यार तुम लोग जाओ भाई, तब निकलो यहाँ से। मेरी बात सुनो भाईजान, मेरी बात सुनो, मेरे से गलती हो गई तो इसका क्या मतलब? आप मुझे डांट के जाओगे यहाँ पे क्या? तो ये कोई तरीका है यार? डांट के जाओगे? सूरज आ गया था सामने ना यार, नहीं नजर आया मेरे को? तो जाओ ना उसके ऊपर बैठो, सूरज के ऊपर। आप बैठो गरमाइश के ऊपर, कभी बैठो। बातें कर रहे हो यार। यार मैं भाईजान माजरत यार जाओ माजरत चाह रहा हूँ ना, माजरत कर रहे हो, नारा तो नहीं, माजरत कर रहा हूँ ना। तो फिर यार गलती हो गई, गलती बस ठीक है, जाए, हो गई गलती। फिर सॉरी, फिर आ गया सॉरी। क्या हो गया? अच्छा सूरज सामने आ गया था। अच्छा सूरज सामने आ गया था यार। बोल भी रहा हूँ जब नहीं कर यार सूरज सामने आ गया था फिर से। क्या हो गया भाई तेरे को? क्या हो गया तेरे को? पिछले 3 महीने से जुकाम है। तो जुकाम है तो इंसान का बच्चा बन जाओ ना, टिश्यू पेपर लेके जाओ, साइड पे करो। मेरे पे साफ कर रही, क्या कर दिया आपने? ये देखो आप पे साफ हुआ। ये क्या? ये देखो क्या कर दिया यार मेरी आंखें बंद हो गई थी। तो आंखें बनी, चश्मे निकालो ना। माजरत मेरे भाई, सॉरी यार, मुझे पता नहीं। नहीं क्या करो ना, सीधा जाओ, इतना बड़ा सारा से। ओ भाई क्या हो गया तेरे को? क्या तुम्हारा तो तबीयत सही है? क्या हो गया? तबीयत सही है? हुआ क्या? तू ये क्या कर रहा है? मैंने तेरे को कुछ समझाया कि सीधा रास्ते पे जाओ। तो अब जा क्यों नहीं रहे? मुझे मेरे जुकाम के साथ, मेरी तन्हाई के साथ रहने दो। मेरे भी क्यों साफ कर रहे हो? तो तुम सामने खड़े हो, किस में साफ करूं? तू सीधा जाओ ना, इतना बड़ा। और अपने कपड़ों पे तो करूंगा नहीं, तुम्हारे कपड़ों पे करूंगा। पेपर लेके आया करो। टिश्यू पेपर नहीं है, महंगा है, महंगाई मुल्क में महंगाई है। जब आपको पता है कि मेरे 5 मुल्क में है महंगाई। क्या हो गया भाई साहब? जुकाम लगा यार, 3 दिन से तबीयत सही नहीं है। डॉक्टर के पास जाएं, वहाँ मेडिसिन वगैरह लें। आप मेरे ऐसे ही नहीं है, डॉक्टर के पास जाने के लिए जुकाम गए, डॉक्टर के पास कौन जाता है? शाकेंगे मेरे ऊपर। क्या किया है मैंने यार? शाके क्या किया है? नई शर्ट ली आपने, वो गंदी कर दी आपने। धो लेना घर में जाके यार। एरियल भाई जरासीम तो आ जाते ना भाई साहब। अबे जरासीम, आप खुद जरासीम, आपको जरासीम क्या लगेगा? मैं जरासीम लगा रहा हूँ। करोगे दोबारा? क्या ठीक करोगे? जो जुकाम मेरे ऊपर आ जाएगा ना। अबे जुकाम से बंदा आज तक मरा है क्या? कोई ना कुछ तो हो ही जाता है। कुछ भी नहीं होता भाई, लग जाएगा। मुझे जुकाम है, खड़ा हूँ जिंदा आपके सामने। अपना काम करो। क्या हो गया? क्या कर रहे हो यार? यार सूरज सामने आ गया था ना, छींक आ गई मेरे को ना। मतलब जुकाम है ना रात से मेरे को। रात को बारिश में नहाया था, जुकाम हो गया। तो जाओ ना यार उधर जाके नहाओ यार। बारिश में नहा चुका हूँ। अच्छा तो फिर छींक आ गई तो क्या करूँ? सूरज सामने आ गया। छींक आ गई, मेरे ऊपर छींक आनी है तेरे को भाई। उधर जाके छींक। अरे भाईजान अभी छींक का थोड़ी भरोसा है, कहाँ आएगी? अभी आ गई। पीछे जाके छींक कर यार, मेरा दिमाग नहीं खराब कर भाई। अरे भाईजान तो मैंने तुमको क्या कर दिया? जाओ यार जाओ इधर से, दिमाग नहीं खराब कर। रुक गई, नहीं आई, नहीं। अभी दोबारा से छींक आई ना तो मैं तेरी बुरी हालत करूंगा। जा निकल इधर से।
ठीक है ठीक है। अच्छा अच्छा क्या हो गया? तुझे बोला तो है क्या हो गया? क्या नहीं भाईजान? करना। क्या किया मैंने इधर इधर? क्यों चीख कर रहा है? यार हो जाती है गलती क्या यार। मतलब हो जाती है? चल निकल। अच्छा अच्छा ना भाई, मजाक कर रहा हूँ, मजाक। अच्छा मजाक कर रहा हूँ, क्या हो गया यार? यार दोबारा इधर मजाक नहीं कर यार। क्या मजाक तू? मजाक कर रहा हूँ इधर। अच्छा यार ना, पीछे हो, मजाक अच्छा कर भाईजान हाथ साफ है यार, बात तो सुनो। कैमरा यार लगा हट है यार, नहीं हाथ कैमरा लगा यार, हुआ है, नहीं बात- टच कर। नहीं टच कर। टच क्यों कर रहा आप है भाई? लड़की नहीं हो कर। क्या? आपको टच करने का मसला है क्या कोई? नहीं करो। मैंने आपको गलत जगह टच थोड़ी किया। अच्छा ना भाईजान, भाई कैमरा लगाया हुआ है, मजाक कर रहा हूँ। सामने देखो यार, वो देखो कैमरा लगाया हुआ है। कहाँ कैमरा लगाया हुआ है? इधर बताओ, वो देखो सामने देखो, कि मुझे लड़का खड़ा है, ब्लैक शर्ट वाला। यार क्या? यार मजाक कर रहा था, हाथ यार साफ है मुझे देखो, ये देखो हाथ साफ है मेरे, गंदे नहीं है। मजाक कर रहा था आपके साथ, नाराज नहीं हो यार। मोबाइल यार आपको ऐसा नहीं करो यार। नहीं करूँगा, ऐसा आइंदा कभी नहीं यार। करूँगा, माजरत। माजरत नहीं यार, अच्छा जाओ। अच्छा जाओ ना, आप ऐसे ऐसे मजा नहीं आएगा, ऐसे जाऊँगा नहीं मैं। यार मजा। ऐसे जाओ नहीं यार जाऊँ- जाओ। ऐसे नहीं जाऊँगा जब तक आप नाराज हो। यार मैं नाराज रहूंगा यार। जाओ नहीं, मैं नहीं जाऊँगा, फिर नहीं जाऊँगा। यार जाओ यार, अच्छा मैं ना- कह रहा हूँ जाओ अच्छा यार। ना भाईजान, माजरत। अच्छा जाओ, माफ किया, जाओ निकलो यार। ऐसे नहीं, हंस के एक बार हंस के कैमरे में हाथ हिलाओ, फिर मेरे को लगेगा माफ किया आपने। हंसो तो सही। हाँ हाँ ठीक है। ठीक है ना, पक्का हाँ, ना? कोई मसला नहीं है। ठीक। कोई नहीं, Cool. सही है। ये क्या हुआ? 2 दफा किया, ये क्या हुआ है? इधर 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 इधर। अच्छा अच्छा अच्छा, मजाक कर रहा हूँ भैया। कैमरा क्या है, मजाक? कैमरा है। किधर है कैमरा? हो रहा, चीख मार ही नहीं रहा मैं, हाथ साफ है, चीख नहीं मार रहा। कैमरा- हो रहा मजाक कर रहा हूँ। चिढ़ क्यों है यार? हाथ बिल्कुल ओके है, देख लो, चीख नहीं मार रहा था। ये गलत बात है। तो ये चीख की एक्टिंग करते करते गले में दर्द हो गया। मजाक कर रहे थे आपसे, ये एक हम लोग छोटा सा प्रैंक कर रहे थे, हम प्रैंक्स करते हैं। नाराज मत होना मेरे भाई, नाराज नहीं हो पक्का? एक बार कैमरे में हाथ ला दो। कैमरा लगा हुआ है, मजाक कर रहा हूँ। कैमरा लगा हुआ है, कैमरा लगा है, मजाक करते हैं, प्रैंक कर रहा हूँ। और क्या हो गया? तुम कहाँ से आए कौन हो? सी प्रेंग है? कहाँ से आए हो? MMA हो? कौन हो? मजाक, मसला क्या तुम्हारा? अरे भाईजान मजाक कर रहा हूँ, बता दिया, अभी क्यों मार रहे हो? अरे कैमरा लगा है भाई, अब इसको कैमरामैन को बुलाऊं क्या? वो ना, अभी तेरा कैमरा तोड़ दूं। किधर है कैमरा? क्यों तोड़ेगा कैमरा? हम प्रैंक करते हैं। अबे क्या प्रेंग है? रुको रुको, क्या हो गया? क्या हो गया? तुम घर से तुमको भगाया हुआ है क्या? क्या हुआ यार, क्या हुआ? अबे भाई क्या ये इंसानियत है क्या? हुआ क्या मेरे भाई, क्या हुआ? अरे भाई पता नहीं कहाँ से लड़के आ रहे मजाक हैं। कर रहे हैं मेरे भाई, कैमरा है वहाँ पे यार। सॉरी यार, माजरत। किया है, ऐसा क्या करेंगे? अबे सारे मैं नहीं किया, हाथ साफ है इसके। हाँ फिर देखो चीख नहीं मारा, एक्टिंग कर रहा है मेरे भाई। मजाक कर रहा माजरत, नाराज मत हो यार प्लीज, नाराज मत हो। कैमरा मजाक कर रहे हैं, नहीं हो नाराज? पक्का? नहीं एक बार स्माइल करो, गुटके वाले दांत दिखाओ कैमरे में, जूम करो दांतों पे इसके। एक बार कैमरे में हाथ दिखाओ। हाथ दिला देंगे। इतने टिश्यू पेपर कहाँ से लेके घूमा? मैं दिलाऊं आपके लिए, आ जाऊं। दिलाओ चलो। 5 रुपए का टिश्यू पेपर है चलो, लेके। दिलाओ। अभी इसमें गर्मी में अच्छा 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 अच्छा, क्या मैं पागल नहीं हूँ, मजाक कर रहा हूँ। क्या- मैं क्या- चीख नहीं मार रहा, हाँ। चीख नहीं, एक्टिंग कर रहा हूँ। कैमरा लगाया, किधर है कैमरा? वहाँ देखो, मजाक। यार नहीं किया करो ना ऐसा। हाँ सर, कम से कम बोलना चाहिए ना वो पहले देखो से। यार, कैमरा लगा, हाथ कहाँ गंदे हैं, देख लो कहाँ गंदे हैं हाथ। नहीं करना हाथ चाहिए। साहब है, आपको डरा रहा था मैं। मेरे भी मजाक करो, नाराज मत हो ना। ना नहीं हो नाराज? पक्का? नहीं, कोई बात कैमरे में नहीं, हाथ हिला दो एक बार।